மது பெருமைக்குரிய பாரத பிரதமர் நரேந்திர மோடி அவர்களை மிகுந்த ஓகையுடனும் பேரன்புடனும் வரவேற்கிறோம் வணக்கம் ஏன் அம்பு தமிழ் சொந்தங்களே சாத்தியோ ஆஜமி காவன் பர்வ ஸே குட் சமய பூர்வ अयोध्या में भव्य राम मंदिर में रामलला का सूर्य की किरणों ने भव्य तिलक किया है भगवान श्री राम का जीवन उनके राज्य से मिलने वाली सुशासन की प्रेरणा राष्ट्र निर्माण का बड़ा आधार है और आज रामनवमी है मेरे साथ बोलिए जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम, राम।, राम।, राम। तमिलनाडु के कालीन साहित्य में भी श्री राम के बारे में कहा गया है मैं रामेश्वरम की इस पवित्र धरती से समस्त देशवासियों को राम रामनवमी की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं फ्रेंड्स आई फील ब्लेस्ड दैट आई कुड प्रे एट द रामनाथ स्वामी टेम्पल टुडे ऑन द स्पेशल डे आई गॉट द ऑपर्चुनिटी टू हैंड ओवर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट वर्थ 8,300 करोड़ रूपीज दीज रेल एंड रोड प्रोजेक्ट्स वेल बूस्ट कनेक्टिविटी इन तमिलनाडु आई कॉन्ग्रेच्युलेट माई ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन तमिलनाडु फॉर दीज प्रोजेक्ट्स फ्रेंड्स दिस इज द लैंड ऑफ भारत रत्न डॉक्टर कलाम इज लाइफ शोडस दैट साइंस एंड स्पिरिचुअलिटी कॉम्प्लिमेंट इच अदर सिमिलरली द न्यू पंबन ब्रिज टू रामेश्वरम ब्रिंग्स टेक्नोलॉजी एंड ट्रेडिशन टुगेदर ए टाउन दैट इज थाउजेंड्स ऑफ इयर्स ओल्ड इज बींग कनेक्टेड बाय अ ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी इंजीनियरिंग वंडर आई थिंक अवर इंजीनियर्स एंड वर्कर्स फॉर दर हार्ड वर्क दिस ब्रिज इज इंडियाज फर्स्ट वर्टिकल लिफ रेलवे सी ब्रिज बिग शिप्स विल बी एबल टू सेल अंडर इट ट्रेन्स विल ऑल्सो बी एबल टू ट्रेवल फास्टर ऑन इट आई जस्ट फ्लैग ऑफ आ न्यू ट्रेन सर्विस एंड ऑल्सो आ शिप आ शॉर्ट वाइल एगो वंस अगेन आई कांग्रेच्युलेट द पीपल ऑफ तमिलनाडु फॉर दिस प्रोजेक्ट फ्रेंड्स फॉर मेनी डेकेट्स देर वॉज ए डिमांड फॉर दिस ब्रिज विथ योर ब्लेसिंग्स वी गॉट द प्रिविलेज ऑफ कंप्लीटिंग दिस वर्क पंबन ब्रिज सपोर्ट्स बोथ Ease of doing business and ease of travel. It will have a positive impact on the lives of the lakhs of people. The new train service will improve the connectivity from Rameswaram to Chennai and other parts of the country. This will benefit both trade and tourism in Tamil Nadu. न्यू जॉब्स एंड बिजनेस ऑपरचुनिटीज विल ऑल्सो बी क्रिएटेड फॉर द यूथ साथियों बीते दस वर्षों में भारत ने अपने इकोनॉमी का साइज दोगुना किया है इतनी तेज ग्रोथ का एक बड़ा कारण हमारा शानदार मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर भी है बीते दस सालों में हमने रेल रोड एयरपोर्ट पोर्ट बिजली पानी गैस पाइपलाइन ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर का बजट करीब छह गुना बढ़ाया है और मड़न हुयर तीर्थ आज देश में बहुत तेजी से मेगा प्रोजेक्ट पर काम हो रहा है आप नॉर्थ में देखेंगे तो जम्मू कश्मीर में दुनिया के सबसे ऊंचे रेल ब्रिज में से एक चिनाब ब्रिज बना है वेस्ट में जाएंगे तो मुंबई में देश का सबसे लंबा सी ब्रिज अटल सेतु बना है ईस्ट में जाएंगे तो असम के बोगीबे ब्रिज के दर्शन होंगे और साउथ में आते हैं तो दुनिया के गिने चुने वर्टिकल लिफ्ट ब्रिज में से एक पंबन ब्रिज का निर्माण पूरा हुआ है इसी तरह ईस्टर्न और वेस्टर्न फ्रेड कॉरिडोर डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर भी तैयार हो रहे हैं देश की पहली बुलेट ट्रेन पर तेजी से काम चल रहा है वंदे भारत अमृत भारत और नमो भारत जैसी आधुनिक ट्रेनें रेल नेटवर्क को और आधुनिक बना रही है साथियों जब भारत का हर रीजन आपस में कनेक्ट होता है तो डेवलप नेशन बनाने का रास्ता मजबूत होता है दुनिया के हर डेवलप्ड नेशन हार्ड डेवलप रीजन में यही हुआ है आज जब भारत का हर स्टेट आपस में कनेक्ट हो रहा है तो पूरे देश का पोटेंशियल सामने आ रहा है इसका बेनिफिट भी देश के हर रीजन को हो रहा है हमारे तमिलनाडु को हो रहा है साथियों विकसित भारत के सफर में तमिलनाडु का बहुत बड़ा रोल है मैं मानता हूं तमिलनाडु का सामर्थ्य जितना ज्यादा बढ़ेगा भारत की ग्रोथ उतनी ही तेज होगी बीते दशक में तमिलनाडु के विकास के लिए 2014 से पहले की तुलना में तीन गुना ज्यादा पैसा सेंटर से दिया गया है जब इंडी अलायंस की सरकार थी डीएम के उस सरकार में विराजमान थी तब जितना पैसा मिला उससे तीन गुना मोदी सरकार ने दिया है इससे तमिलनाडु की इकोनॉमी और इंडस्ट्रियल ग्रोथ में बहुत बड़ी मदद मिली है साथियों तमिलनाडु का इंफ्रास्ट्रक्चर भारत सरकार की प्रायोरिटी है बीते एक दशक में तमिलनाडु का रेलवे बजट सेवन टाइम्स से ज्यादा इंक्रीज किया गया है इसके बावजूद भी कुछ लोगों को बिना कारण रोते रहने की आदत है वो रोते रहते हैं ट्वेंटी फोर्टीन से पहले रेल प्रोजेक्ट के लिए हर साल सिर्फ ओनली 900 करोड़ रुपीज ही मिलते थे और आपको पता है उस समय इंडी के मुख्य कर्ता मुख्यकर्ता धर्ता कौन थे ये आपको पता है इस वर्ष तमिलनाडु का रेल बजट 6000 करोड़ रूपीज से ज्यादा है भारत सरकार यहां के 77 रेलवे स्टेशन को मॉडर्न भी बना रही है इसमें रामेश्वरम का स्टेशन भी शामिल है साथियों लास्ट टेन ईयर्स में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत गांवों के रोड और हाईवे के क्षेत्र में भी बहुत सारा काम हुआ है 2014 के बाद तमिलनाडु में केंद्र सरकार की मदद से 4000 किलोमीटर रोड बनी है चेन्नई पोर्ट को कनेक्ट करने वाला एलिवेटेड कॉरिडोर शानदार इंफ्रास्ट्रक्चर का एक बेहतरीन उदाहरण बनेगा आज भी करीब 1000 करोड़ रुपीस के रोड प्रोजेक्ट का शिलान्यास और लोकार्पण हुआ है ये प्रोजेक्ट तमिलनाडु के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के साथ ही आंध्र प्रदेश के साथ भी कनेक्टिविटी बेहतर करेंगे साथियों चेन्नई मेट्रो जैसा मॉडर्न पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी तमिलनाडु में ईज ऑफ ट्रैवल को बढ़ा रहा है हमें याद रखना है जब इतने सारे इंफ्रास्ट्रक्चर का काम होता है तो इससे हर सेक्टर में नई जॉब भी क्रिएट होती है मेरे नौजवानों को रोजगार के नए अवसर मिलते हैं साथियों बीते दशक में भारत ने सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी रिकॉर्ड निवेश किया मुझे है मुझे खुशी है कि तमिलनाडु के, के करोड़ों गरीब परिवारों को इसका बेनिफिट मिल रहा है बीते दस साल में फोर करोड़ से ज्यादा पक्के घर देश भर के गरीब परिवारों को मिले हैं और इसमें पीएम आवास योजना के तहत 12 लाख 12 लाख से ज्यादा पक्के घर यहां तमिलनाडु में मेरे गरीब परिवार के भाई बहनों को मिले हैं पिछले 10 सालों में गांवों में करीब 12 करोड़ परिवारों तक पहली बार पाइप से वाटर नीर पहुंचाया गया है इसमें वन करोड़ इलेवन लाख फैमिली मेरे तमिलनाडु की है इनके घर में पहली बार टैप वाटर पहुंचा है इसका बहुत बड़ा लाभ तमिलनाडु की मेरी माताओं बहनों को मिला है साथियों देशवासियों को क्वालिटी और सस्ता इलाज देने से ये हमारी सरकार का कमिटमेंट है आप देखिए आयुष्मान योजना के तहत तमिलनाडु में वन करोड़ से ज्यादा ट्रीटमेंट हो चुके हैं इससे तमिलनाडु के इन परिवारों के 8000 थाउजेंड करोड़ रूपीज जो उनकी जेब में से खर्च होना था वो खर्च बच गया है मेरे तमिलनाडु के भाई बहनों के जेब में 8000 थाउजेंड करोड़ रूपीज ये बहुत बड़ा आंकड़ा है तमिलनाडु में 1400 से अधिक जन औषधि केंद्र है ये मैं सिर्फ तमिलनाडु का बताता हूं यहां जन औषधि केंद्र में 80 परसेंट डिस्काउंट पर दवाएं मिलती है इन सस्ती दवाओं से भी लोगों की जेब में 700 करोड़ रुपीज़ मेरे तमिलनाडु के भाई बहनों के जेब में 700 करोड़ रुपीज़ की सेविंग हुई है और इसलिए मैं तमिलनाडु के मेरे भाई बहनों को कहूंगा अगर आपको दवाई खरीदनी है तो जन औषधि केंद्र से खरीदिए आपको एक रुपये की चीज बीस पैसे में पच्चीस पैसे में तीस पैसे में मिल जाएगी साथियों हमारा प्रयास है कि देश के नौजवानों को डॉक्टर बनने के लिए एब्रॉड जाने की मजबूरी ना रहे बीते सालों में तमिलनाडु को इलेवन नए मेडिकल कॉलेज मिले हैं देशभर में कई राज्यों ने मातृभाषा में डॉक्टरी की शिक्षा आरंभ की है अब गरीब से गरीब मां का बेटा बेटी भी जिसने अंग्रेजी नहीं पढ़ी है वो भी डॉक्टर बन सकते हैं मैं भी तमिलनाडु सरकार से आग्रह करूंगा कि वे तमिल भाषा में डॉक्टरी के कोर्सेज चालू करें ताकि गरीब मां के बेटे बेटी भी डॉक्टर बन सके साथियों टैक्स पेयर का दिया हर पैसा गरीब से गरीब के काम आए यही गुड गवर्नेंस है तमिलनाडु के लाखों स्मॉल फार्मर्स को पीएम किसान सम्मान निधि के तहत लगभग 12,000 करोड़ रुपए दिए गए हैं तमिलनाडु के फार्मर्स को पीएम फसल बीमा स्कीम से भी 14,800 करोड़ रुपए का क्लेम मिला है साथियों भारत की ग्रोथ में हमारी ब्लू इकोनॉमी का बहुत बड़ा रोल होने वाला है इसमें तमिलनाडु की ताकत दुनिया देख सकती है तमिलनाडु का हमारा फिशरीज से जुड़ा समाज बहुत मेहनती है तमिलनाडु के फिशरीज इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए स्टेट को जो भी मदद चाहिए वो केंद्र सरकार दे रही है पिछले पांच साल में पीएम मत्स्य संपदा स्कीम के तहत भी तमिलनाडु को करोड़ों रुपए मिले हैं हमारी कोशिश यही है कि मछुआरों को ज्यादा फैसिलिटीज मिले आधुनिक सुविधाएं मिले चाहे सीवीड पार्क हो या फिर फिशिंग हार्बर और लैंडिंग सेंटर हो केंद्र सरकार यहां सैकड़ों करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर रही है हमें आपकी रक्षा सुरक्षा की भी चिंता है भारत सरकार फिशरमैन के हर संकट में उनके साथ खड़ी है भारत सरकार के प्रयासों से बीते दस साल में 3,700 से ज्यादा फिशरमैन श्रीलंका से वापस लौटे हैं इनमें से 600 से अधिक फिशरमैन तो पिछले एक साल में फ्री हुए हैं और आपको याद होगा कुछ हमारे मछुआरा साथियों को फांसी की सजा हुई थी उनको भी हम जिंदा भारत लौट करके ला करके उनके परिवार को सुपुर्द किया है साथियों आज दुनिया में भारत के प्रति आकर्षण बड़ा है लोग भारत को जानना चाहते हैं भारत को समझना चाहते हैं इसमें भारत के कल्चर का हमारी सॉफ्ट पावर का भी बड़ा रोल है तमिल लैंग्वेज और हेरिटेज दुनिया के कोने कोने तक पहुंचे इसके लिए भी सरकार लगातार कोशिश कर रही है मैं तो कभी कभी हैरान हो जाता हूं तमिलनाडु के कुछ नेताओं की चिट्ठियां जब मेरे पास आती है कभी भी कोई नेता तमिल भाषी में सिग्नेचर नहीं करता है अरे तमिल का गौरव हो मैं सबसे कहूंगा कम से कम तमिल भाषा में अपनी सिग्नेचर तो करो मैं मानता हूं कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में इस ग्रेट ट्रेडिशन को हमें और आगे ले जाना है मुझे विश्वास है कि रामेश्वरम और तमिलनाडु की ये धरती हमें ऐसे ही निरंतर नई ऊर्जा देती रहेगी नई प्रेरणा देती रहेगी और आज भी देखिए कितना सुभग संयोग है राम नवमी का पवित्र दिवस है रामेश्वरम की धरती है और यहां पर जिस पन्नम बीच का आज उद्घाटन हुआ सौ साल पहले जो पुराना ब्रिज था उसको बनाने वाला व्यक्ति गुजरात में जन्म लिया था और आज सौ साल के बाद उसका नया ब्रिज बनाने का उद्घाटन करने का बाद भी उस व्यक्ति को मिला है जो भी गुजरात में पैदा हुआ है साथियों आज जब नवमी है रामेश्वर की पवित्र भूमि है तब मेरे लिए कुछ भावुक पल भी है आज भारतीय जनता पार्टी का स्थापना दिवस है सशक्त समृद्ध और विकसित भारत के जिस लक्ष्य को लेकर के हम चल रहे हैं उसमें बीजेपी के हर एक कार्यकर्ता का परिश्रम है तीन तीन चार चार पीढ़ियां मां भारती के जय जयकार के लिए खप गई है मेरे लिए गर्व की बात है कि भारतीय जनता पार्टी के उस विचार ने भारतीय जनता पार्टी के लाखों कार्यकर्ताओं के परिश्रम ने आज हमें देश की सेवा करने का अवसर दिया है आज देश के लोग बीजेपी सरकारों के गुड गवर्नेंस देख रहे हैं राष्ट्रहित में लिए जा रहे हैं वो निर्णय देख रहे हैं और हर हिंदुस्तानी का सीना चौड़ा हो रहा है देश के हर राज्य हर कोने में जिस तरह बीजेपी के कार्यकर्ता जमीन से जुड़कर कार्य करते हैं गरीबों की सेवा करते हैं वो देखकर मुझे गर्व होता है मैं भारतीय जनता पार्टी के करोड़ों कार्यकर्ताओं का आभार व्यक्त करता हूं मैं उन्हें अपनी शुभकामनाएं देता हूं आप सभी को तमिलनाडु के इन सभी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं नंडरी मणकाम, मिंडोम संदिप्तोम भारत माता की भारत माता की भारत माता की